वेलकम बैक माय चैनल। आज का टॉपिक है बॉडी साउंड इन इंग्लिश। खर्राटे। खर्राटे लेना स्नोर। अरे सुनो जी, जोर से खर्राटे मत लो। अरे सुनो जी, जोर से खर्राटे मत लो। हे लिसन, डोंट स्नोर लाउडली। डोंट स्नोर लाउडली। नेक्स्ट है, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना इस तरह की वीडियो के लिए। डकार लेना, वर्फ या बेल्च। वर्फ या बेल्च। मुझे डकार आ रही है, मुझे डकार आ रही है। आई एम वेल्चिंग, आई एम वेल्चिंग, आई एम वेल्चिंग। मुझे डकार आ रही है। नेक्स्ट है हिचकी आना, हिचकी आना। हिकअप, हिकअप, हिकअप। तुम्हें जोर से हिचकी आ रही है। यू हिकअप हार्ड, यू हिकअप हार्ड। वीडियो को लाइक